नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पूजा 7 स्टोरीज में। आज हम इस वीडियो में जानेंगे पूजा के समय आंखों में से आंसू निकलने के संकेत। दोस्तों, अगर आप भी भगवान शिव के सच्चे भक्त हैं तो इस कथा को पूरा सुनें। इसे पूरा सुनने से आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। और आप सभी लोगों से अनुरोध है कि कृपया करके वीडियो को पूरा देखें और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। पूजा के दौरान आपकी आंखों से आते हैं आंसू, तो समझ लीजिए भगवान ने सुन ली है आपकी। लोग सच्चे मन से भगवान की पूजा करते हैं। लोगों की यह कामना होती है कि भगवान उनकी आराधना को स्वीकार कर लें, मनोकामना को पूर्ण कर दें। इसलिए काफी हृदय भाव से भगवान की पूजा अर्चना करते हैं। कई बार भगवान भक्तों की प्रार्थनाएं सुन भी लेते हैं और संकेत के जरिए उसे जाहिर भी कर देते हैं। अगर आप भी भगवान की पूजा अर्चना करते हैं और आपको भी यह संकेत मिले तो आपको समझ लेना चाहिए कि भगवान ने आपकी प्रार्थना सुन ली है और आपकी हर मनोकामना पूरी होने वाली है। पहला संकेत। यह संकेत बताता है कि भगवान ने सुन ली आराधना। ज्योतिषाचार्य बताते हैं कि पूजा करने के दौरान भगवान कई प्रकार के संकेत देते हैं, जिसमें से एक बड़ा संकेत यह होता है कि अगर पूजा करते वक्त किसी व्यक्ति को रोना आ जाए या उसकी आंखों में आंसू आ जाए तो समझ लेना चाहिए कि उनकी बात ईश्वर ने सीधे सुन ली है। दूसरा संकेत। आपका मन बिल्कुल शुद्ध है। पूजा के समय आंसू आना इस बात का संकेत होता है कि आपका मन बिल्कुल शुद्ध है और आप पूरे अंतर्मन से भगवान का ध्यान कर रहे हैं। इससे आपका सीधा संपर्क ईश्वर से हो जाता है। पूजा करते समय आंखों से निकलने वाले आंसू इस बात का भी संकेत होते हैं कि आपकी पूजा सफल हो गई है। तीसरा संकेत। भगवान से सीधा संपर्क। शास्त्रों और पुराणों के मुताबिक अगर पूजा पाठ के समय आपकी आंखों से आंसू निकलते हैं तो आपको समझ जाना चाहिए कि भगवान आपको कुछ संकेत दे रहा है, क्योंकि जब आप अंतमन से भगवान का ध्यान धरते हो उससे आपका सीधा संपर्क होता है। चौथा संकेत। निश्चल भाव से भगवान की सेवा करना। भगवान भाव के भूखे होते हैं और इसीलिए जब भी कभी भगवान की पूजा करनी चाहिए तो सच्चे मन और पूरे भाव के साथ करनी चाहिए। ऐसी पूजा से भगवान खुश होते हैं। वह भक्तों की बात को सुनते भी हैं। उन्होंने बताया कि पूजा करते समय आंखों में आंसू आना इस बात का भी संकेत होता है कि आपका मन पूरी तरह से शुद्ध है और निश्चल भाव से आप भगवान की सेवा में लीन हैं। जिनका मन निश्चल होता है और जिनका भाव भगवान के प्रति होता है, भगवान उनकी कामना को अवश्य पूरा करते हैं। पांचवा संकेत। पूजा का पूर्ण फल जल्दी मिलेगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जिन लोगों को पूजा करते समय आंसू आते हैं तो इसका अर्थ है कि आपकी पूजा का पूर्ण फल आपको जल्द प्राप्त होने वाला है। साथ ही आपके जीवन से वो कष्ट भी समाप्त होने वाले हैं जिनसे आप लंबे समय से परेशान थे। साथ ही यह भगवान के प्रसन्न होने का भी प्रतीक है। छठा संकेत। आपकी परेशानी खत्म होने वाली है। शास्त्रों और पुराणों के मुताबिक अगर पूजा पाठ के समय आपकी आंखों से आंसू निकलते हैं तो आपको समझ जाना चाहिए कि भगवान आपको कुछ संकेत दे रहा है। भगवान आपको संकेत दे रहे हैं कि जल्द ही आपकी परेशानी खत्म होने वाली है। परेशानियां से कभी भी डरना नहीं चाहिए बल्कि हिम्मत से उनका सामना करना चाहिए। भगवान कई बार अपने भक्त की परीक्षा ले रहे होते हैं जिसे हमें खुश होकर पास करना है। सातवां संकेत। मन का दुख जल्द ही समाप्त होगा।
अगर पूजा पाठ के दौरान किसी व्यक्ति की आंख से आंसू आते हैं तो यह इस बात का संकेत माना जाता है कि संबंधित जातक के मन में जो दुख है वह अब जल्द ही समाप्त होने वाला है। इसके अलावा यह इस बात का भी पूर्व संकेत देता है कि आने वाले समय में किसी बड़ी बुराई पर जीत हासिल करने वाले हैं। ऐसे में पूजा पाठ के दौरान आंख में आंसू आना शुभ संकेत कहा जा सकता है। 8वां संकेत, सपने में देवी देवता दिखना। अगर आपको सपने में बार बार देवी देवता दिखाई देते हैं तो इसका मतलब है कि आपके ऊपर भगवान की कृपा है। यह एक शुभ संकेत माना जाता है। जिन लोगों को ऐसे सपने आते हैं उन्हें मंदिर जाकर भगवान का धन्यवाद करना चाहिए। 9वां संकेत, हर परिस्थिति में खुश रहना। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जो लोग किसी भी स्थिति में खुश और शांत रहते हैं इसका मतलब है कि उन पर भगवान की कृपा है। ये लोग हमेशा सभी कठिनाइयों को दूर करने में सफल होते हैं। यही स्वभाव इनकी ताकत है। 10वां संकेत, पूजा सफल होना। शास्त्रों और पुराणों में ये बताया गया है कि अगर पूजा पाठ करते समय आपकी आंखों से आंसू निकल आते हैं तो आपको समझना चाहिए कि कोई ईश्वरीय शक्ति आपको कुछ संकेत दे रही है। जब आप भगवान के किसी भी रूप का ध्यान और उनकी पूजा में लीन हो जाते हैं तो इसका अर्थ है कि भगवान के उस रूप के साथ आपका कनेक्शन हो गया है, या कह सकते हैं कि आपके द्वारा की गई पूजा सफल हो गई है, जो आपकी खुशी को आंसू के रूप में छलकाती है। 11वां संकेत, पूजा पाठ के दौरान हाथ जलना। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार अगर पूजा का दीपक जलाते वक्त या पूजा पाठ के किसी अन्य कार्य के दौरान हाथ जल जाए तो इसका अर्थ यह है कि पूजा के दौरान कुछ गलतियां हुई हैं। ऐसे में संबंधित व्यक्ति को अपने पूजा पाठ पर विशेष ध्यान देना चाहिए। साथ ही साथ एकाग्र होकर और पूरे भक्तिभाव से भगवान की आराधना करनी चाहिए ताकि आगे से ऐसा अपशकुन दोबारा न हो, क्योंकि इसे पूजा पाठ के दौरान होना अशुभ माना जाता है। 12वां संकेत, पूजा पाठ के समय उबासी आना। शास्त्रों के अनुसार पूजा के दौरान बार बार उबासी आना भी शुभ संकेत नहीं है। पूजन के दौरान उबासी आना इस बात का संकेत देता है कि संबंधित जातक के अंदर किसी न किसी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा मौजूद है। इसके अलावा यह इस बात की ओर भी इशारा करता है कि जातक को पूजन में मन नहीं लग रहा है। ऐसे में इस बात को नजरअंदाज न करें और पूजा पाठ के दौरान मनमस्तिष्क को शुद्ध और शांत रखने की कोशिश करें। तभी जातक पूजन से मिलने वाले शुभ फल की कामना कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो कृपया करके वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। ओम नमः शिवाय।